हेलो फ्रेंड्स, वेलकम वेलकम टू इन्फोटेक हब। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ दो टॉपिक के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। पहला है कि अगर आपके कंप्यूटर हम जब स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट नहीं हो पाता है, यानी वो पावर बटन ऑन करने के बाद भी वो पावर बटन नहीं ले पा रहा है। इसका कारण क्या होता है? कारण होता है उसके अंदर में डस्ट का प्रॉब्लम या फिर सीमॉस बैटरी उसकी खराब होने की वजह से ये प्रॉब्लम आता है। दूसरा एक इश्यू आता है विंडोज एक्सपी के अंदर में। जनरली हम देखते हैं कि विंडोज एक्सपी हो या फिर ओल्ड कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, उसके अंदर में अगर हायर वर्जन का हम गूगल क्रोम इंस्टॉल कर लेते हैं और जब उसे ओपन करते हैं तो आपके जो ग्राफिक ड्राइवर है वो प्रॉपरली काम नहीं कर पाते हैं, वो उसका डिसेबल हो जाते हैं, वो प्रॉपरली नहीं दिखता है, हमको कलर वगैरह चला जाता है। तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे वो हम यहाँ पे दो टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे। तो आज का ये वीडियो है ये कंप्यूटर टेक्नीशियन के लिए है, जो भी कंप्यूटर पे वर्क करते हैं, जिन लोगों का भी कंप्यूटर पे काम है, उन लोगों के ये उनके उनके लिए ये वीडियो है। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए और अच्छी तरीके से समझ जाए कि आपको अगर इस तरीके का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कंप्यूटर आपका जो है स्टार्ट नहीं हो पा रहा है पावर बटन दबाने के बाद, तो उसे कैसे सॉल्व करेंगे। या फिर आप अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम वर्क कर रहे हैं, गूगल क्रोम में कुछ काम कर रहे हैं और वो गूगल क्रोम की वजह से आपका जो ग्राफिक है वो चेंज हो जाता है, तो उसकी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि हमें उस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। हेलो दोस्तों, वेलकम टू इन्फोटेक हब। इन्फोटेक हब चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल पे आपको कंप्यूटर और इंटरनेट से रिलेटेड चीज़ें और मोबाइल से रिलेटेड चीज़ें बताई जाती है और नई नई टेक्नोलॉजी की नई नई इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ सके। थैंक यू वेरी मच। चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले हमने कंप्यूटर को देखना है, या चाहे हम पावर बटन ऑन करते हैं तो ऑन करने के बाद में होता ये है कि आपका जो कंप्यूटर है वो रन नहीं हो पाता है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपकी बैटरी निकाल लेनी होगी। आपके कंप्यूटर से आपको बैटरी निकाल कर जो है रैम वगैरह को साफ़ कर लेना होगा और उसके बाद में जो है फिर से हमें बैटरी लगानी है। जब हमने बैटरी लगा दी है तो बैटरी लगाने के बाद में होगा ये कि आपका जो पावर बटन जब हम ऑन करेंगे तो आपका जो कंप्यूटर है वो स्टार्ट हो जाएगा। ये प्रॉब्लम जनरली होता डस्ट की वजह से है। डस्ट अगर आपके कंप्यूटर में आ गई तो उसकी वजह से सीमॉस जो है काम नहीं कर पाता। इस वजह से जो है आपका कंप्यूटर जो है बूट होने में प्रॉब्लम देता है। तो जब हम बैटरी निकाल कर साफ़ कर कर रैम वगैरह साफ़ कर कर लगा देंगे तो आपका जो कंप्यूटर है इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। होने के बाद में जो है हम उसको विंडोज़ भी वगैरह जो देख रहे हैं, विंडोज़ किस तरीके से चल रहा है वो भी हम देखेंगे। तो विंडोज़ आपका स्टार्ट हो चुका है, यानी आपका जो कंप्यूटर है जब हमने ऑन किया तो इस तरीके से आपका कंप्यूटर स्टार्ट हो चुका है। अब इसी विंडोज़ एक्सपी के अंदर में अगर हम वर्क कर रहे हैं और उसमें होता ये है कि विंडोज़ एक्सपी के अंदर में हम गूगल क्रोम में कुछ वर्क करना चाहते हैं या फिर कोई एक एप्लीकेशन हम ओपन करना चाहते हैं, तो उससे होता ये है कि आपका जो कंप्यूटर है वो काफ़ी स्लो होने लगता है। उसका कारण भी यही होता है कि आपका जो सीमॉस सेटिंग है वो सही नहीं है। बैटरी जो है आपका जो है वो पावर नहीं दे पा रहा है, बैटरी सेव नहीं हो पा रहा है, तो बैटरी हमें नई लगा देनी होगी। उसके बाद में आपको जो है गूगल क्रोम के एक इश्यू के बारे में हम डिस्कस करने वाले थे। तो गूगल क्रोम हमने ऑन किया और जब हम ओके बटन प्रेस करते हैं, यहाँ पे बताता है कि आपका जो वर्जन है वो हायर है और आपका जो कंप्यूटर है वो जो है ओल्ड वर्जन का, यानी विंडोज़ एक्सपी और आपने विंडोज़ 7 का क्रोम उसके अंदर में रखा है, या फिर उसके अंदर कुछ एरर है जिसकी वजह से इस तरीके से आपका जो कलर है कंप्यूटर का वो है डैमेज हो जाएगा, यानी आपका जो डिस्प्ले कलर है वो आपका ख़राब हो जाएगा। उसकी वजह ये होती है कि गूगल क्रोम या फिर कोई भी एक एप्लीकेशन जो ऑनलाइन चलती है वो एप्लीकेशन अगर हम गलत डाल देते तो इस तरीके का प्रॉब्लम आता है। उसे हमें सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें कंट्रोल पैनल में जाना होगा। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद में उस गूगल क्रोम को या उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दे। अनइंस्टॉल करके कंप्यूटर को जो है रिस्टार्ट कर दे। अनइंस्टॉल होने के बाद में आपके कंप्यूटर को जो है रिस्टार्ट करें। जैसा कि हम देख रहे हैं एड्रीमो प्रोग्राम में हम आ चुके हैं और यहाँ से हमें उस प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल करने के लिए या रिमूव कर देंगे। रिमूव होने के बाद में जो है हम देखेंगे कि आपका जो कंप्यूटर है वो कंप्यूटर से गूगल क्रोम जा चुका है। अब जो है यहाँ पे हमें नया गूगल क्रोम इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद में जो है जब हम अपने कंप्यूटर को देखेंगे तो आपका जो कंप्यूटर है वो प्रॉपरली चलने लगेगा। इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, मोबाइल और इंटरनेट से रिलेटेड और ऑनलाइन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे डाली जाती है। तो सबसे पहले हमारा वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन, थैंक यू।